आजादी। वेलकम बैक। कैसे हैं आप लोग? तो यार अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें चैनल को सब्सक्राइब। तो यार आज रात को हम जाएंगे आतिशबाजी देखने के लिए। मगर क्यों? क्योंकि कल 14 अगस्त है और उसकी सेलिब्रेशंस होंगी और उससे पहले आज गर्मी बहुत ज़्यादा, तो एक स्विमिंग पूल में नहाने के लिए चलते हैं। आपको उधर जाके उधर के सीन्स दिखाता हूँ। यार जिस पूल में नहाने के लिए आना था वहाँ पे पहुँचे हैं और आप यहाँ का पानी चेक करो। I'll be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. पूल से नहा के फ्री हो गए हैं और बहुत अच्छी मज़ा आया उधर। मैं उसकी लोकेशन डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, आप भी जाके चेक करो। और रात के सीन्स अब रात को ही बताऊंगा। सो घर चलते हैं। 5 hours later. यार अब तकरीबन 10:30 बज रहे हैं और चलते हैं मीनार पाकिस्तान और उधर जाके आतिशबाजी एंजॉय करते हैं। सो लेट्स गो। जुनून से और इश्क से